नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे शहद और काली मिर्च का एक शक्तिशाली आयुर्वेदिक उपचार जो सर्दी खांसी के इलाज में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इस मिश्रण में शहद के एंटीबैक्टीरियल गुण और काली मिर्च के एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो शरीर को बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। इस मिश्रण को बनाने के लिए हम 2 स्पून शहद ले लेंगे। ये 2 टीस्पून लेना है हमें। ये हमने जो काली मिर्च है, ब्लैक पेपर, उसको हमने पाउडर फॉर्म में लिया है। इस मिश्रण के लिए हम ब्लैक पेपर को मतलब काली मिर्च को 1/4 लेना है। इसको इसमें अच्छी तरह से मिक्स करके इसको हम गर्म दूध या पानी में मिलाकर पी सकते हैं रात को सोते समय।